अस्सलाम वालेकुम। इस तरह आप नेचुरली अपने हाथ को यूं ये किस लिए पहले ये तो बताइए। ये बताता हूँ ना, ये पहले नेचुरली आप हाथ बंद कर लें और अंदर की साइड पे जो उंगली अंगूठे के साथ टच हो रही है उसको आप टच कर लें और जो बीच में आ रही है उसको आप होवर कर लें इस तरीके से। फिर एक दफ़ा बताता हूँ, नेचुरली हाथ बंद किया, अंदर की साइड वाले को यूं टच किया और इसको लिंगा मुद्रा कहते हैं, शिवलिंग मुद्रा। अब इसकी बेनिफिट बताता हूँ। ये आपकी खांसी जो कंटिन्यूस आपको आ रही है वो ठीक हो जाएगी और बलगम सीने में जो जमा हुआ है जो ख़त्म नहीं होता, बार बार आता है, सूखी खांसी है या बलगम जो बाहर निकले वो 1 घंटे में गारंटी के साथ सीने में ही जल जाएगा। ये इसकी गवाह बैठी हैं। हमने अभी ट्राई किया था एंड आई एम नॉट कॉफ्ड आफ्टर दैट। 2-1.5 घंटा हो गया। तो आप ये इंडिया में टीबी सेंटर के अंदर भागदा टीबी के पेशेंट को बाकायदगी से ये वाली एक्सरसाइज, ये वाली मुद्रा, शिवलिंग मुद्रा ये समझ जाएंगे ना वो जिस तरह से आप बता रहे हैं। शिवलिंग मुद्रा करवाई जाती है। नेचुरली बंद किया, अंदर की साइड जो बाहर की साइड है उसमें यूं टच किया, अंदर की साइड में जो रिंग में आ रही है उसको यूं खड़ा करके आप 1 घंटा रोज कर ले। 1 घंटा बस 1 घंटा टीवी एक देख साथ रहे हैं। करें। आधे घंटे के 2 टाइम करें, 15-15 मिनट के 4 टाइम करें, 20-20 मिनट के 3 करें, 10-10 मिनट के 6 करें, 5-5 मिनट के 12 करें। आपको रात को सोने से पहले 1 घंटा करना है और ज्यादा भी कर लेने का कोई हर्ज नहीं है और एक साथ करेंगे तो ज्यादा बेनिफिट मिलेगा। खुदा हाफिज।